हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पारुल का किचन। आज हम बनाएंगे विटामिन से भरपूर रेसिपी गुड़ पाक। मैंने लिया है 2 कप गेहूं का कुरकुरा आटा, 1 कप गुड़, 1 चम्मच सूट पाउडर, 1 चम्मच गूंद, 1 कप शुद्ध देसी घी, नारियल का छीं आधा बाउल, थोड़ा ड्राई फ्रूट। पहले एक बाउल में हम घी गरम कर लेते हैं। घी गरम हो गया है, अब हम उसमें आटा डालेंगे। इसके अलावा हमने आधा कप घी लिया था, जो हम बारी बारी करके डालेंगे। ये मिठाई बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होने वाली है, क्योंकि इसमें हमने डाला है शुद्ध देसी घी, गुड़, सूट का पाउडर, गूंद और नारियल का छीं। अगर आप इनका एक टुकड़ा रोज खाओगे तो आपको दिन भर की थकान, जोड़ों का दर्द, मानसिक तनाव, इन सब से राहत मिलेगी। एक बार घर पे ये जरूर ट्राई करना और कैसी लगी है ये कमेंट करके जरूर बताना। इसे सेकने में तकरीबन 5 से 7 मिनट लगेंगे। तब तक इसे यूं ही हिलाते रहना है जब तक ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। और दूसरी बात ये कि आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में बड़ी देर करते हो, तो अभी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अब इसमें 3 चम्मच पानी डालेंगे और इससे आप देख सकते हो कि ये जालीदार हो गया है। इससे ये खाने में सॉफ्ट लगेगा। ये ब्राउन हो गया है, तो अब गैस बंद कर देते हैं। अब इसमें कच्चा गूंद डालेंगे। ये इसमें थोड़ी देर रहते ही पक कर फूल जाएगा। गूंद हमारे शरीर के जोड़ों के दर्द से राहत देता है। आप देख सकते हैं कि गूंद फूलकर बड़ा हो गया है। अब नारियल का छील डालते हैं। नारियल के छील से इसका स्वाद और भी टेस्टी होने वाला है। अब बारी है पोषक तत्वों से भरपूर गुड़ की। आप जानते हो कि पहले के जमाने में लोग गुड़ और देसी घी खाते थे और बिना रोगों के सालों तक जीते थे। अब सूट का पाउडर डालकर मिक्स कर लेते हैं। सूट का पाउडर सर्दी जुकाम से राहत देता है और इसके खाने से सर्दियां हमें छू भी नहीं सकती। अब इस सारे मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और किसका इंतजार कर रहे हो? अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी है? हमारे चैनल पे और भी कई वीडियो है, इससे भी देखना, शायद आपके कुछ काम आ जाए। अब एक थाली ले ली है, इसमें घी का लेयर बना के इसमें गुड़ पाक डालेंगे और ठंडा होने का इंतजार करेंगे।
इस तरह इसे डिश में फैलाकर ऊपर से किसी चीज से प्रेस करते हैं। अब रेडी हो गया है, तो ऊपर से हम ड्राई फ्रूट डालते हैं।